अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सब की मांगी हुई तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, मुश्किलात दूर करे। अल्लाह पाक सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे। आमीन। प्यारे व्यूअर्स, आज आपके साथ मैं देसी चिकन की यखनी बनानी शेयर कर रही हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी होती है। आजकल वैसे भी सर्दियाँ हैं, बच्चों को नज़ला ज़ुकाम, उनके गले ख़राब हैं, तो मेडिसन लेने की बजाय आप सुबह शाम एक कप ये पिएं और आपका जो छाती ख़राब है, बलगम है, रेशा है, सब निकल के बाहर आ जाएगा और बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे सब इंशाल्लाह। कोशिश करें कि देसी चिकन हो। दूसरी चिकन की भी लोग यखनी बनाते हैं, लेकिन वो मज़ेदार नहीं होती जितनी कि देसी चिकन की। इफ़ेक्टिव भी है और मज़ेदार भी है। तो चले जी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें बस ये सिंपल से थोड़े मसाले जाएंगे। काली मिर्ची हैं, तेज़पात हैं, ये ज़ीरा है, बादियान का फूल है और ये जायफल जवत्री, और ये मैंने 5 से 6 जवे लहसुन के लिए हैं और ये दालचीनी है। एक चिकन लिया और खुला पानी ले लिया है और ये देखिए इसमें सारी चीज़ें शामिल कर दी हैं। अब मैं इसको वेट लगाऊंगी और साथ ही नमक डाल दिया है। नमक आप हस्बे ज़ायका डाल सकते हैं। और आधी सी चमची मैं इसमें हल्दी की डाल रही हूँ। हल्दी आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हल्दी से भी बहुत ज़्यादा आराम आता है। अब ये लौंग डालकर इसको मैं 20 से 25 मिनट वेट लगाती हूँ। ये जी 25 मिनट मैंने वेट लगाया था माशाल्लाह, और हड्डियों से गोश्त अलग हो गया था और बहुत ही अच्छी यखनी बनकर तैयार हुई है। ये सुबह भी एक कप पीना है और शाम को भी पीना है, इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा आराम आएगा। मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।